हेलो, मैं आशीष भाई स्वागत करता हूँ फिर से आपके यूट्यूब चैनल SSC इवेंट पे। इस चैनल पे गवर्नमेंट जॉब्स रिलेटेड हर एक अपडेट सबसे तेज़, सबसे फास्ट और सबसे जल्दी 1-1.5 मिनट में आपको अपडेट दी जाती है। अभी अभी सैटरडे को SSC काम कर रही है और अभी अभी उन्होंने CHSL 2021 का स्किल टेस्ट का रिजल्ट घोषित कर दिया गया है। जो लोग अपने उसमें क्या बोलते हैं DV में बैठेंगे, कुल 14,000 टाइपिंग टेस्ट में 14,873 लोगों को पास किया गया है। फिर यहाँ पे देखेंगे जो यहाँ पे हैं DEO के लिए कैग डिपार्टमेंट में 220 लोग हैं, DEO के लिए अदर देन कैग में 1,067 लोग हैं। तो इनका आ गया है, तो आप लोग रिजल्ट चेक कर सकते हैं। जिनका भी नाम है उनको बहुत बहुत बधाई। DV अच्छे से दीजिए और सिलेक्शन लीजिए। और आपसे रिक्वेस्ट है, मैं हर वीडियो में आग्रह करूँगा कि आपको डिजायर्ड चीज़ें मिल जा रही हैं तो आगे चीज़ें स्किप करने की कोशिश करें ताकि और बेरोज़गारों को नौकरी मिल सके। ठीक है, तो ये चीज़ एक मैसेज है मेरे तरफ से और ये अपडेट है। बाकी जो टाइपिंग टेस्ट का जो चीज़ें हैं वो 30 तारीख से आपको अवेलेबल हो जाएंगी। एरर परसेंटेज क्या चीज़ें हैं, तो होप करेंगे आपको वीडियो अच्छा लगा। चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक कीजिएगा ताकि कोई भी अपडेट मिस ना हो।